नमस्कार दोस्तों। तो आज हम एक लेनोवो का लैपटॉप में इसमें एसएसडी लगाएंगे, क्योंकि ये लैपटॉप काफ़ी स्लो है। तो इस लैपटॉप में हम एसएसडी लगाएंगे और ये लैपटॉप वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, इसलिए मैंने इसको पहले से कवर को खोल रखा है। कुछ ये देखिए स्क्रू है, तो एक दो स्क्रू है जो हिंज के पास होता है, उस स्क्रू को खोलते हैं और फिर से आपको खोल के दिखाते हैं इसमें एसएसडी कहाँ पे लगेगा। प्राइमरी में एसएसडी कौन होगा और सेकेंडरी में एचडीडी कौन होगा। तो इसको एकदम बढ़िया से खोलना है। आराम से, ज़्यादा ज़बरदस्ती नहीं करना। ये देखिए खुल चुका है। अब इसमें हमें ये जो पहले से एचडीडी जो लगा हुआ है नॉर्मल वाला, इसको हमको बाहर निकाल लेना है। इसको खोलना है, अच्छा से खोलना है। ये देखिए लॉक पे बैठा होता है, तो लॉक अच्छा से निकालना है इसको। ये देखिए अब खुल गया है। अब इसका जो ये साइड जो फिक्स करने के लिए दिया हुआ है, जब एसएसडी लगाएंगे तो इसको साथ साथ इसको वैसे ही फिक्स कर देंगे। तो इसको चारों स्क्रू है, इसको चारों स्क्रू खोल लेते हैं। और इसको खोलने के बाद जो एसएसडी है वो एसएसडी यहाँ पे लगाएंगे, क्योंकि ये काफ़ी स्लो है। तो इसको स्टोरेज के लिए यूज कर सकते हैं या तो बाद में भी कर सकते हैं। तो अभी इसको हम रख देते हैं। फ़िलहाल मैं एसएसडी ये जो है ये मेरे पास कंसिस्टेंट का है, तो मैं अभी एसएसडी लगाता हूँ। ये भी लगा सकते थे स्टोरेज के लिए, जो पुराना हार्ड डिस्क निकला ये भी लगा सकते थे, लेकिन अभी जो इसका कैबिनेट या कैडी जो भी बोलते हैं वो अवेलेबल नहीं है। तो इसका भी वीडियो बनाऊंगा, तो इसमें डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा उसका। तो ये देखिए हार्ड डिस्क को जैसे खोले थे एकदम उसी तरह से फिट कर देना है। थोड़ा वीडियो लंबा होगा, लेकिन वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा, तब समझ में आएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब देखिए इसको एकदम जैसे था पुराना हार्ड डिस्क निकाले थे, वैसे ही नया वाला एसएसडी को फिक्स कर देना है। और ये जो निकला है इसमें ये नॉर्मल हार्ड डिस्क निकला है एचडीडी, उसको डीवीडी राइटर पे जगह पे फिक्स करना है। तो अभी तो मेरे पास कैबिनेट नहीं है, तो उसके कारण मैं अभी कर नहीं सकता हूँ। तो जब भी मैं ये एचडीडी को लगाऊंगा इसमें, तो उस पर मैं वीडियो बना के पहले कैबिनेट लाना होगा। कैबिनेट लाने के बाद इसमें वीडियो बना के मैं इसका डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा। तो ये थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है लगाना, ठीक से बैठा नहीं है ये, क्योंकि लॉक वाला है ना, तो अभी ठीक से बैठा नहीं है। इसको प्रॉपर अच्छे से बैठा लेते हैं पहले। तो वीडियो को एकदम बिल्कुल ध्यान से देखना है। कोई भी, अगर आपके पास कोई भी लैपटॉप हो या कोई भी डेस्कटॉप हो, डेस्कटॉप में भी एसएसडी लग जाता है। ये वाला इसमें एनवीएम भी लग सकता है, लेकिन एनवीएम भी जिनके हैं उनको नहीं लगाना है। इसमें ये वाला हार्ड डिस्क ही लगाना है, साटा वाला ही। तो मैंने तो उनको राय दिया था कि वो एनवीएम भी लगा ले, फिर भी बोले कि नहीं, उनके पास ये पड़ा हुआ था पहले से। तो
जिनका है उनका एसएसडी पहले से पड़ा हुआ था। तो ये अब इसको स्क्रू को टाइट कर देते हैं। ये टाइट हो चुका है। अब ये रैम भी उनके पास पहले से पड़ा हुआ है, लेकिन ये रैम नहीं लगेगा क्योंकि ये DDR3 रैम है तो नहीं लगेगा। इसमें DDR4 सपोर्टेड है तो नहीं लगेगा। चलिए अब इसको कैबिनेट को लगा देते हैं प्रॉपर कनेक्शन देखने के बाद। ये देखिए, इसका भी पूरा स्क्रू टाइट नहीं करेंगे, सिर्फ 2 हिंज के पास वाला और साइड वाला कहीं भी फिट कर देते हैं, क्योंकि स्क्रू टाइट करने लगेंगे तब तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो अभी ज़्यादा नहीं टाइट करते हैं, वो बाद में स्क्रू लगा देंगे। तो ये देखिए, स्क्रू इधर वाला ज़रूर टाइट करना है। नहीं टाइट करने पे क्या होता है, जब लैपटॉप को फोल्ड ओपन करेंगे तो ये हिंज टूटने का डर होता है। तो इसीलिए हिंज के पास का नट ज़रूर टाइट करना होगा। इसको भी टाइट कर लेते हैं। उसके बाद में इस वीडियो में आपको एसएसडी रीड कर रहा है या नहीं, ये बूट करके भी दिखाऊंगा। यहाँ पे विंडोज से बूट करके दिखाऊंगा। तो ये स्क्रू टाइट थोड़ा डीवीडी राइटर के नीचे जो होता है वो मैं फिट कर रहा हूँ, ताकि डीवीडी राइटर लग जाए और प्रॉपर अच्छी तरह से बैठ जाए। चलिए उतना छोड़ देते हैं, उतना बाद में कर लेंगे। अभी हम इसको डीवीडी राइटर को लगा देते हैं। ये देखिए, डीवीडी राइटर को लगा दिए। अब ये कैबिनेट जो लाएंगे ये यहाँ पे बैठेगा। अभी मेरे पास है नहीं, मैं उसका भी वीडियो बना के इसी वीडियो में उसका लिंक मैं दे दूँगा। तो इसको प्रॉपर देख लेना है, ठीक से बैठा है या नहीं बैठा है। उसके बाद ये देख लीजिए। अब इसमें बूटेबल पेन ड्राइव लगाएंगे। अगर बूटेबल पेन ड्राइव है तो बूटेबल विंडोज 7 या विंडो 10 कुछ भी लगा सकते हैं। तो इसको पहले मैं, ये लेनोवो का है तो इसको पिन से ये होता है साइड में। अगर ये न्यू मॉडल का है, अगर पुराने मॉडल का है तो ये पावर बटन बिना प्रेस किए हुए साइड में पिन से होता है। तो इस पिन से इसको देख लेते हैं। तो पिन से ये नहीं हुआ, इस साइड देख लेते हैं, शायद इस साइड होगा। ये ठीक से नहीं बैठा है। USB और VGA पोर्ट वाला कनेक्शन थोड़ा सा अलगा हुआ है। तो इसको ठीक से अब बिल्कुल बैठ चुका है। अब ये बैठ गया। अब ये बूटेबल पेन ड्राइव लगा देते हैं। USB पेन ड्राइव लग चुका है जो कि विंडो 10 का है। अब इसको यहाँ से ऑन करके देखते हैं। बहुत सारा लेनोवो का जो मॉडल होता है पुराने वाले, उसमें यहाँ से वो बूटेबल का जो की होता है, जैसे हर एक लैपटॉप में किसी में F10, 9, 12 होता है, तो इसमें साइड में एक पुश करने का दिया हुआ रहता है। तो इसको पुश कर लेते हैं। चलिए, इधर से तो पुश नहीं हो रहा है, मुझे लगता है साइड। चलिए यहाँ से देख लेते हैं। नहीं, ये उंगली में ही पिन गड़ रहा है। और भी कहीं देख लेते हैं, हो सकता है कहीं और दिया हुआ होगा। तो इसका कहीं और भी नहीं दिया हुआ, एक इधर तो कुछ दिख रहा है साइड में। यहाँ पे देखते हैं, चार्जिंग के बगल में है। हो सकता है यहाँ से वो बूटेबल की जो होता है वो आ जाए।
तो यहाँ भी नहीं है। एक बार हो सकता है स्टेपलर पिन है तो पिन से थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। एक बार कोई पेन का जो नोब होता है उससे लगाते हैं। तो ये पिन का जो आगे का हिस्सा है उससे करते हैं। देखिए उससे भी ऑन नहीं हुआ है। उससे भी नहीं हुआ है। एक बार इस साइड दिए देखते हैं, क्योंकि दिया हुआ है इसी साइड, हो सकता है वो ख़राब है। तो चलिए नहीं हुआ तो अब इसको हम पावर से प्रेस करते हैं और डायरेक्ट इसका F12 या F2 से इसका बूट कराते हैं। प्रेस कंटिन्यू करते रहना। ये देखिए बूट के लिए आ गया। अब एनी की कोई भी की प्रेस कीजिए, अब ये बूट ऑप्शन आ जाएगा। अब देखिए ऊपर ये एरो की ऊपर वाला या नीचे वाला या इंटर या स्पेस कुछ भी, इसको प्रेस कीजिए। ये थोड़ा सा टाइम लेता है फर्स्ट टाइम में। ये थोड़ा सा पिन लग गया है हाथ में, तो ये देखिए पूरा स्क्रीन दिखाने की कोशिश कर रहे हैं आपको हम। ब्लिंक जो कर रहा है साइड में, थोड़ा सा टाइम लेगा। वो रीड कर रहा है, USB बूटेबल पेन ड्राइव को रीड कर रहा है। ये थोड़ा रीड कर रहा है, इसमें थोड़ा टाइम ले रहा है। तो फिर से देखिए अब ये आ गया है। रीड करता है, उसमें कुछ नहीं करना है। कोई भी लैपटॉप का कोई भी या डेस्कटॉप का, अगर डेस्कटॉप है तो कोई भी की प्रेस करने पे ये हो जाता है। इसमें यूनाइटेड स्टेट किंगडम है तो यूनाइटेड स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, इंस्टॉल करना है। अब इसमें थोड़ा सा प्रोसेस जो है वो हो रहा है। तो ये थोड़ा टाइम लेगा। ये देखिए आ गया। अब नीचे यहाँ पे है स्पेस की प्रेस कर देना, वो टिक लग जाएगा। फिर नीचे वाले ऑप्शन पे ये देखिए यहाँ पे जो हार्ड डिस्क SSD लगाए हैं वो यहाँ पे रीड करने लगा। तो इसको पहले से जो पार्टीशन या जो कुछ भी बना हुआ उसको पूरा, ये विंडो डला हुआ जो भी है उसको पहले से जो बना हुआ उसको डिलीट कर देंगे। चलिए ये डिलीट हो गया। अब इसको इंस्टॉल नाउ कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसमें विंडोज़ इंस्टॉल हो रहा है, SSD लग गया। तो ठीक है, आशा करते हैं ये वीडियो देखने के बाद आपका काम हो जाएगा। लैपटॉप या डेस्कटॉप हो, सेम ऐसा ही प्रोसेस है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो